जंगल नहीं बन रहा, अंदर दरख्त है नकली वाला। नकली घास लगाया है, दरख्त लगा रहे हैं और ये ना इसके ऊपर बैठेंगे अब, इस टहनी के ऊपर। देखो प्यारा लग रहा है इनका हाउस। बस सही लग रहा है, नेचुरल सही लग रहा है। चलो भाई जाओ। वाह तुम्हार वो देख, पसंद आ गया हाउस। इसको भी छोड़ दे, इसको भी छोड़ दे। चल भाई तू भी जा। नीचे छोड़ते हैं, इसका तो केज छोटा है ये। हाँ ये नीचे रहेगा। एक लीजर को हमने नीचे छोड़ दिया, एक को ऊपर। काफी दिनों बाद माली भाई आ गए हैं। 4 दिन से मैं इनका इंतजार कर रहा हूँ। हमारे पौधे खराब हो रहे थे माली भाई। यार मर्जी आवाज इतनी लेट थी मैंने है।